गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं प्रीत चौधरी और आज फिर से एक न्यू ब्लॉग के लिए हम लोग निकल चुके हैं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, अभी हम लोग कनेरी हिल के पास ये हैं। जैसे कि आप पीछे का सीन देख ही पा रहे हैं, कनेरी हिल के पास है। और चलिए आप लोग को वीडियो में पूरा एंजॉय दिलवाते हैं। और वैसे अभी फ़िलहाल हम लोग कुछ फ़ोटो शूट करने वाले हैं यहाँ पे। जो मेरे साथ आया हुआ है वो देखिए, ये मेरा भाई है और इधर भी है। बहुत ही मस्ती कर रहे हैं और शायद हो सके तो टॉप पॉइंट पे भी जाए, लेकिन अभी तो शाम हो चला है तो अभी हम लोग कनेरी पहुंच चुके हैं। कनेरी से थोड़ा ही दूर है, बस हम लोग रुके हुए हैं फ़ोटो क्लिक करवाने के लिए। 2-4 फ़ोटो यहाँ भी ले लेंगे। जैसे कि आप लोग सीन देख पा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया है। ये कनेरी हिल का टॉप पॉइंट है। यहाँ पे अभी हम लोग रुके हुए हैं कुछ फ़ोटो क्लिक करवाने के लिए, वो भी वीडियो में ही डाल देंगे। ये दो मेरे साथ ही आया हुआ है, अभी फ़ोटो शूट करने वाला है। शायद अभी कनेरी हिल का टॉप पॉइंट कब निकले रहा है। दोनों भाई है मेरा। कनेरी रेस्ट हाउस पहुंचने ही वाले हैं। जंगल है। कनेरी रेस्ट हाउस आधे घंटा में। पहुंच चुके हैं कनेरी रेस्ट हाउस।
आप लोग भी कभी आओ घूमने के लिए यहाँ पे और फ़ोटो से शूट भी करवा लो। यहाँ का लोकेशन बहुत ही बढ़िया है। पीछे का बैकग्राउंड और ही खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा। जंगल ही जंगल, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे अभी भी फ़ोटो शूट चल रहे हैं। और पीछे ये जो है यहाँ पे चिड़िया के लिए घर बनाया गया है। अब हम लोग कैनेरी हिल से निकलने वाले हैं। अभी बाइक निकालेंगे यहाँ से, फिर निकलेंगे हम लोग। बाइक से आए हुए हैं फ़िलहाल, अभी हमारे पास तो बाइक भी है, तो चलिए अभी चलते हैं फिर